Where's Sonia and the BBC team? She's here? Thank you. Thank you, Sonia. Thank you, everyone. And last but not the least, my fantastic team who gives me the opportunity to come here and stand and talk and give you guys the gyan. There's Shalini who puts together all of the content. Shalini and team, amazing content. Yeah, she's redefining the youth of the country. Naveen, our marketing head, who's going to have lots of work making a lot of buzz about the show. Where's Namrata? Namrata is the lady who pays our salary. She was up here with Cyrus Saukar, but suddenly swung on the other side. Thank you, Namrata. Where's Ryan? Ryan's here, our kick-ass creative head. So thank you, Ryan. Our entire communications team, our comms team, with Sonia and everyone else who you know. Aditya Huria, special mention to you for running around and putting all of this together. And yeah, that's all I have to thank. And I have to thank you guys for your patience with the good weather, the snow-capped mountains. And now we'll give you what you really want. So what I'm going to do is we're going to show you a little snippet of some of the shows and some promos. So can we have the AV, please? Thank you. Great variety of shows and lots more to come, and we'll keep you guys posted on that. We have someone with us who's been a partner for the last 4 years. He's a lovely guy. He's also very troublesome. I'm going to make him walk the ramp one day, very soon in my life, trained by Anusha and Gaba. He's been our partner on India's Next Top Model for 4 years. I'd like to call Akash, who represents the format for Top Model in India. Akash from Bulldog. Come up. Say a few words. I just want to say India's Next Top Model, it's about transformation. It's about a diamond in the rough. And we at Bulldog have tried, you know, attempted to contribute to TV by also bringing such formats that, you know, to transform the Indian landscape. We've worked with amazing talent, Anusha, Dabbu, Malaika, Gaba, Milan. Thank you, Monia, Face TV, Farzad, for championing the show for the last, you know, so many years. And everyone watch. Thank you so much. What we're going to do is we're going to see how it feels to be cramped up in this little space. We're going to have a photo op, but a little different. Yes, let's bring that up here. Let's bring that up here. So far, whatever you've seen, please give all the teams responsible a huge round of applause for putting up such a fantastic display. All right, now I'd like to invite back on stage. Can we have Galen, Cyrus, Anusha, Malaika, Neeraj, Dabbu, Farzad, and Vikas? Let's have them back. You all have to fit inside this. Yes, don't hide. Hide Farzad. Farzad can't be seen. Come on. One second. Farzad, yeah, there he is, fantastic. Please give them a huge round of applause, ladies and gentlemen. It's gonna be alright. How cramped up does it feel? Is it good? Yeah? All right. Thank you so much, guys. Thank you. This was our lineup for October. Also, ladies and gentlemen, Ace of Space, produced by Endemol Shine India. Elevator Pitch, produced by BBC Worldwide India Private Limited. And India's Next Top Model, produced by Face Entertainment Private Limited.
Some fight for love, some fight for power, but we're all Mumbaikars, so we're all fighting for space. And we are the true aces of space. Please give them a huge round of applause, ladies and gentlemen, one more time. All right, thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you so much for making time and joining us here tonight. Don't forget to show us some love throughout October with our three shows. Dinner is now served, and for interviews, please connect with the teams. Thank you so much, ladies and gentlemen. This is your host, Vishal Ruskina, signing out. Good night. God bless. Thank you. Thank you. Also, please remember to talk to us to the handle @MTV India and use the hashtag MTV Unscripted. एलिवेटर पिच करने का एक्सपीरियंस बड़ा ही इंटरेस्टिंग रहा, बिकॉज इस वक्त शो बहुत ही स्पीड डेटिंग के बारे में है, और इसलिए क्या होता है कि 10 लोग होते हैं, एक जो डेटर होते हैं और एक इंसान होता है जो जिन्हें वो वू करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनके पास बहुत कम समय है, तो हर एक फ्लोर पे अलग अलग लोग होते हैं एंड दे हैव टू गेट जस्ट द टाइम बिटवीन टू फ्लोर्स टू पिच देमसेल्व्स एंड ट्राई टू ग्रैब दैट डेट. तो हाई स्पीड डेटिंग है, बहुत ही हाई स्पीड डेटिंग है, और बहुत ही जल्दी जल्दी हमारे डेटर्स जो हैं उनको इम्प्रेस करना पड़ता है, वो एक लड़की या लड़के को. तो बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है ये, क्योंकि हम लोग जो MTV पे देखते आए हैं वो स्प्लिट्सविला, लव स्कूल और रोडीज जैसे प्रॉपर बहुत ही फुल फ्लेज्ड टास्क बेस्ड रियलिटी शोज़ हैं. जो हम लेके आ रहे हैं वो बहुत ही अलग है, बहुत ही लाइट है, कोई भी बैठ के मज़े से देख सकता है. बहुत ही इंटरेस्टिंग सा नया कॉन्सेप्ट है, एंड आई एम श्योर एवरीबडी इज गोना लव इट, क्योंकि साइरस वाज मैं तो बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है करने में. इजी टू वॉच, वही है कि कोई ज़्यादा हेक्टिकनेस नहीं है, बट इट्स जस्ट वॉचिंग पीपल हरी अप एंड सी व्हाट हैपेंस विद अप. और जब आप जल्दी बात करते हैं, जल्दी चीज़ें होती हैं, तो कभी कभी वो सब भी निकलता है जो आपने प्लान नहीं किया था, और उसमें बहुत मज़ा आता है. मेरा तो बहुत ही अजीब डेट गया था, क्योंकि मेरे ख्याल से मैं मूवी के लिए गया था और मैं अपना वॉलेट घर पे भूल गया था, तो मुझे पैसे मांगने पड़े अब जिस पे डेट पे गया था. फिर हम मूवी देख रहे थे तो मूवी पसंद नहीं आई, वहाँ से निकले, एक आर्ग्यूमेंट हो गई, और फिर मैंने कहा कि लेट्स आई थिंक वी शुड गो आवर ओन वे. हाँ, बट व्हेन आई सेड मैं गोइंग आवर ओन वे, मैंने आपको पहले कहा था मेरा वॉलेट घर पे खो गया था, तो मैंने उनसे थोड़े पैसे भी मांगे थे एंड आई वेंट होम. मेरा तो मेरी कहानी काफ़ी दुख भरी थी पहली डेट की. सब ठीक हो जाएगा साइरस, डोंट वरी, सब ठीक हो जाएगा. मेरा पहला डेट जो है, मुझे पता नहीं आप बिलीव नहीं करेंगे, लेकिन ज़्यादा लोग मुझे डेट पे ले जाने के लिए बहुत कतराते हैं, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं बहुत लंबी हूँ, तो वो आधे से ज़्यादा लड़के तो वहीं पे आउट हो जाते हैं, क्योंकि मतलब वो इतने माय हाइट पे मैचअप नहीं कर पाते, वो पूछते ही नहीं है मुझे. तो डेट का जो एक्सपीरियंस है, अब मैं वेट कर रही हूँ कि खली जी आए मुझसे पूछे डेट वेट ले जाने के लिए. 6'3" का हूँ और गेलन इस वक्त मुझसे आधा इंच 1 इंच लंबी है, तो मतलब बास्केटबॉल तो हील्स की देना है. लेकिन फिर भी आई थिंक मेरा जो फर्स्ट डेट एक्सपीरियंस था वो बहुत ही स्वीट था. लड़के ने मुझे कॉफ़ी पे लेके गया वो, और फिर बस कॉफ़ी का ही बजट था, तो फिर वापस आ गए. हाँ, फाइनली क्या कुछ कहना चाहेंगे अपने चाहने वालों के लिए, जल्दी ऑन एयर होने वाला है? ओके, कैमरा लुक.
So it's October. October 12th. Every Friday 7 p.m. October 12th से हमारा show MTV Elevator Pitch India's first speed dating show शुरू होने वाला है. Right man. Don't it's going to be exciting. And, it's going to be a lot of fun, a lot of excitement. It's funny. हाँ. And irreverent and easy viewing. Please watch. ये मेरी दूसरी सीजन है. ये तीन तो चार सीजन कर चुके हैं तो ये तो वेटरन्स है. हाँ, इन लोग काफी मुझे मिस किए दो सीजन पहले. तो बट आई एम हियर एंड वी हैड अ ग्रेट टाइम. बहुत बहुत मजा आया. आई थिंक हम साथ मिलकर जब काम करते हैं तो आई थिंक एक अलग एक सिनर्जी है. एक बहुत अच्छा एनर्जी है हमारे बीच में. एंड आई थिंक एंड दैट्स व्हाट्स इम्पोर्टेंट. एंड आई थिंक इस बार आई थिंक हम हमेशा कहते हैं कि अगर आप कोई शो करें कि हर सीज़न पिछले सीज़न से बेटर होना चाहिए. आई कैन ट्रूली एंड कॉन्फिडेंटली से कि वाकई सीज़न 4 इज़ द बेस्ट ऑफ ऑल द सीज़न. इट्स द बिगेस्ट सीज़न. सो हम सब बहुत खुश है कि इस बार हम काफ़ी कुछ अलग हमने अटेम्प्ट किया. एंड आई थिंक ऑडियंसिस को बहुत अच्छा लगा. ओके, ऐसे एक चीज़ जो बहुत ही अलग करेगी सीज़न 4 को एज कम्पेयर टू पहले के तीन सीजन. आपने देखा नहीं प्रोमो? आप सो रहे थे? नहीं, पर देखो ना, ये सिर्फ ये नहीं है कि हमारे जो मॉडल्स हैं सिर्फ रैंप चल रहे थे या बैठ के सिर्फ लिपस्टिक लगा रहे थे या सिर्फ बाल बना रहे थे. दैट्स नॉट द होल पॉइंट ऑफ द सीजन. द सीजन इज वेरी डिफरेंट. वी मेड देम डू सम डेथ डिफाइंग स्टंट्स. एंड नॉट बिकॉज हमको लगा कि नहीं चलो स्टंट्स करवाते. नहीं, वी गेव देम सिचुएशंस व्हिच वर कंप्लीटली डिफरेंट फ्रॉम everyday life and they performed it like true professionals. Extreme shoots karte hain, jaise hum jaise koi crazy photo shoot hoga. Aise nahi hai ki life mein nahi karte. Hum aise walk karte hain ya aise situations kabhi kabhi shoots mein hote hain. Aise nahi hai ki it's just doing it for the task basically. Aur is sorry no, go ahead. Aur is baar ka season jo hai usme jis tarah ke contestants aaye hain, जिन जिन सिटीज से आए हैं, जिन जिन फैमिलीज से आए हैं, कुछ बहुत कंजर्वेटिव फैमिली से आए हैं, कुछ ओपन माइंडेड फैमिली से आए हैं, कुछ छोटे शहरों से आए हैं, जिस तरह से उन सबको वी हैव गॉट देम ऑल ऑन वन लेवल एंड देन मेंटोर देम टू अनदर लेवल इज समथिंग दैट इज टू बी वॉच आउट फॉर. आई मीन लुक आउट फॉर इट बिकॉज इट्स अ ब्यूटीफुल स्टोरी ऑफ देयर लाइव्स. जो बिफोर एंड आफ्टर है ना, ट्रांसफॉर्मेशन इतना मतलब बड़ा है. इट्स अमेजिंग. एंड आई थिंक द बेस्ट पार्ट अबाउट इट इज दैट हमारा ग्रैंड फिनाले सिंगापुर एक ड्रीम क्रूज लाइन में है एंड यू डोंट वांट टू मिस दैट. आपने कोई स्पेशल टिप्स दी है कोई कंडीशन को? क्योंकि प्रीवियस सीजन में जो भी थे कंडीशन उन्होंने कहा था कि मलाइका मैम और जो भी अनुषा जी ने जो भी दिया है बहुत ही मैं बहुत स्ट्रिक्ट हूँ. हम सब काफ़ी स्ट्रिक्ट है. मैं डांटती हूँ लेकिन मैं प्यार भी करती हूँ. मैं गले भी लगाती हूँ. सो इट्स नॉट दैट आई एम ओनली शाउटिंग ऑफ दिस. बट आई थिंक टिप्स देना बहुत ही ज़रूरी है. एंड आई थिंक हम सब के पास काफ़ी एक्सपीरियंस है इस बिज़नेस में ताकि हम बोल सकें. ये नहीं कि हम पहली बार टीवी पे बैठ के मॉडल्स के सामने बस बता रहे कि नहीं ऐसे चलो या ऐसे करो. वी ऑल हैव इनफ एक्सपीरियंस टू शेयर दिस एक्सपीरियंस विद द कंटेस्टेंट्स. सो येस, आई हैव told them a lot of things right from कैसे बैठना है या कैसे खड़े होना है या कैसे चलना है या कैसे बस बेसिक थिंग्स यू नो. या सिर्फ कि हर बात पर रोना भी नहीं चाहिए. दैट्स ऑल्सो नॉट असेंशियल यू नो. कि कभी कभी स्ट्रांग भी होना चाहिए बिकॉज आगे जब जाओगे लाइफ में या बाहर के दुनिया में जब आप काम करोगे तो हर बात के लिए आप रो भी नहीं सकते हो ना. कि यू हैव टू बी स्ट्रांग. तो हमने वो भी बताया. सो इट्स वी वर्कड ऑन देयर पर्सनालिटीज आल्सो यू नो. कितना स्ट्रांग होना चाहिए इस सब सिचुएशंस में. एंड आई थिंक लाइक मलाइका सेड यू नो वी ऑल फ्रॉम डिफरेंट पाथ्स. सो एवरी पर्सन हैड अ रोल टू प्ले. एंड हमारा पैनलिस्ट आई मीन वी जस्ट हैव द बेस्ट टाइम. वी आर अमेजिंग. एंड जब तक वो शो पे होते हैं वी ऑल एंड अप बिकमिंग मोर लाइक देयर शो गार्डियंस. रिमेंबर मलाइका वी डिस्कसिंग दैट डे. अगर हम आपको कुछ सिखा रहे हैं तो हम आपको प्यार से सिखा रहे हैं. एक बार सिखाया, दो बार सिखाया, तीन बार सिखाया, अगर आप नहीं समझ पा रहे हो तो हमें पूरा हक बनता है कि हम आपको थोड़ा डांट के भी. क्योंकि शो खत्म होने के बाद अगर हम आपको नहीं डांटे होंगे ना तो आपको ही बुरा लगेगा कि मैंने कुछ सीखा ही नहीं. ये शो एक बहुत ही एस्पिरेशनल शो बन चुका है. गर्ल्स हु आर वाचिंग एट होम आल्सो विल गेट इंस्पायर्ड एंड
एस्पिरेशन उनको भी होगा, ऐसे नहीं है कि जो खाली जो लड़कियाँ उधर शो में थे वही समझ रहे हैं. इट्स बेसिकली फॉर एवरीवन टू वॉच एंड अंडरस्टैंड एंड लर्न. एग्जैक्टली. ओके मैम, फाइनली कल शो एयर हो रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे ऑल एस्पायरिंग मॉडल्स? वॉच इट 7 PM एवरी सैटरडे ऑन MTV इंडिया. यू विल मिस समथिंग ग्रेट इफ यू डोंट वॉच इट. ये हम सब 7 PM एवरी सैटरडे ओनली ऑन MTV इंडिया. See, what are these people doing here? Very wrong here. Sorry. सर फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर योर न्यू शो. पहले वाइज तो ये कहना चाहिए बहुत ही यूनिक शो है. कॉन्ग्रेचुलेशन तुम्हारे लिए भी. बताऊँ क्यों? अरे बड़े यंग लोगों के शोज कम होते हैं यार. बड़े टाइम के बाद तो कोई शो आता. रोडी स्प्लिट्सविला कब से कितने सालों से देख रहे हैं. कुछ नया आना चाहिए था, कुछ एक्साइटिंग आना चाहिए था, तो आ रहे ना एस ऑफ स्पेस. तो थोड़ा शो के बारे में जानना चाहिए कि न्यू कॉन्सेप्ट है क्या है. तो मैं समझाता हूँ. एस ऑफ स्पेस ना एक कैप्टिव रियलिटी जॉनर है. जॉनर क्या होता है, जैसे आप लव स्टोरीज देखते हो तो बहुत तरह की लव स्टोरीज, बॉय विल मीट द गर्ल, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी लाइफ में, पर कहानी अलग होती है. वैसे ही ना कैप्टिव रियलिटी क्या होता है, जैसे सर्वाइवर शो हो गया, बिग बॉस हो गया, स्प्लिट्सविला हो गया. कुछ लोगों को एक जगह में कन्फाइन कर दो और फिर उनकी फिरकी लो प्रॉपरली. तो ये शो वही है. इस शो में बहुत बात लगने वाली है, जो भी आएगा बहुत बहुत मस्ती होने वाली है. बट कहीं ना हर एक इंसान को अपनी जगह की अहमियत पता चलेगी. दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड एस ऑफ स्पेस. घर जो है वो छोटा होता रहेगा और जगह कम हो जाएगी. तो जगह केवल आपको सिंबलाइज लोकेशन से नहीं करता है, बट यू ऑल्सो अंडरस्टैंड योर सेल्फ. सो आई थिंक देयर इज अ डीपर मीनिंग टू द शो. मुझे अच्छा लगता है बोलना डीपर मीनिंग टू द शो, बट कुछ लोगों के लिए वो डीपर मीनिंग होगा. यू नो एवरी क्लास में एक निकलता है जीनियस, बाकी नहीं निकलते. क्लास तो वही होती है. सो आई एम होपिंग आई विल गेट सम जीनियसेस टू कम एंड प्ले विद द मास्टरमाइंड. ओके, आपके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं इंडस्ट्रीज में, तो किसी को बुलाना चाहे आपके शो में, अगर कोई नाम? कोई नहीं आएगा. दे नो मी वे टू वेल. अगर मेरे शो में आएंगे तो क्या हालत होगी. जो जिसने टाइम जिसने मुझे वेट कराएगा उसकी तो मैं बात लगा दूँगा. बट ऑन अ सीरियस नोट, आई थिंक ये शो बहुत इंटरेस्टिंग है उन लोगों के लिए. क्योंकि क्या होता है ना, हम हर किसी को ना, जैसे हम 17-18 ईयर्स के होते हैं तो हमारी पर्सनैलिटी बन जाती है. वो पर्सनैलिटी एक्चुअली हमारी नहीं होती है, वो पर्सनैलिटी हमारे मॉम डैड ने दी होती है. अरे बीच वाला है हमारा बेटा है ना, वो बोलता नहीं है बहुत. हाँ तो फिर वो बोलता ही नहीं है. दूसरा बोलता है अरे पढ़ने में बहुत अच्छा है, वो पढ़ने में अच्छा है, खेलता कूदता ही नहीं है तो खेलता कूदता ही नहीं. सो कहीं ना वी स्टार्ट बिकमिंग दैट पीपल बट पर्सन वो एक्चुअली हम नहीं है. लेकिन द शो विल ब्रेक दैट एंड यू विल बी फाइटिंग फॉर योर नेसेसिटी. सो नेसेसिटी इज वॉट यू रियली वॉन्ट. Then you will understand yourself better, and I think that's what captive reality shows do. अरे यार MTV में आए हो तुम, पूल तो बनोगे ना, क्या करें, वरना घुसने नहीं देंगे यहाँ पर, खड़ा नहीं करने देते. एस्पिरेशनल बनना पड़ता है. Okay, sir, recently आप बिग बॉस में गए थे, तो हाँ. कोई memories वापस रिवाइन हो गई घर गए जब? यार वो लोकेशन सेम है ना, तो आपको अच्छा लगता है. और आप याद रखिएगा, जो भी बिग बॉस में गया है वो वापस जाता है, और अच्छे से जाता है, प्यार से जाता है, चाहे कितनी भी कोई कुछ ही बोल दे. बिकॉज ना बिग बॉस घर जो है ना, आपको बहुत कुछ देता है. वो आपको अपने आप से समझाता है, मिलवाता है, तो बहुत अच्छा होता है. मेरे लिए बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है बिग बॉस का, तो मैं हमेशा अच्छा ही बोलूँगा फॉर सलमान सर, फॉर कलर्स, फॉर एंडमॉल टीम. इट्स बीन अ ब्रिलियंट शो फॉर मी. अरे तू जाना क्या? हो के तो आ गया, मैं एक साल दे तो लिया मैंने. नहीं नहीं हो गया मेरा. क्योंकि अब ये कुछ ही घंटे में होने वाला है, तो क्या कहना चाहेंगे अपने चैनल में? ये मैं बोलना चाहूँगा, INTM हो रहा है कल से, और प्लीज़ वॉच INTM. आई एम ट्राइंग टू इम्प्रेस मलाइका. INTM इज हैपनिंग. नो आई एम जस्ट मेकिंग श्योर दैट शी रिमेंबर्स मी. So INTM is coming. INTM is a fantastic season this year. I just saw the AV. Very beautiful, and it's an extremely aspirational show, because jo journeys hoti hain in ladkiyon ki,
जिस तरह से, तो केवल उन लड़कियों की नहीं जो देख रहा होता है ना, जैसे मैं व्हेन आई वाज इन देहरादून ना, जब मैं कोई शो देखता था चीज़ें, तो कहीं ना मेरे अंदर सपने जगते थे कि मैं कुछ कर सकता हूँ ऐसा. व्हेन यू सी समवन एल्सस लाइफ दैट्स एग्जैक्टली हैपेंस. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टू मेक कॉन्टेंट दैट कैन इंस्पायर पीपल, एक्साइट पीपल. आई एम होपिंग दैट एवरी कॉन्टेंट वी डू डज दैट. अरे भैया श्रीशांत से गलती होगी, क्या करें. श्रीशांत के साथ मैं एक महीना खतरों का खिलाड़ी करके आया था, तो ऑब्वियसली वो जानते हैं मुझे, उनको मालूम है मैं वेब सीरीज़ पे काम कर रहा था, वो बोल रहे थे, तो हो जाता है. वो तो बहुत परेशान होते हैं, उनको समझ में नहीं आता, उनको हिंदी नहीं आती समझ में, तो मुझे उनसे उसकी कोई शिकायत नहीं है, वो हो जाता है. मुझे कभी कभी उनकी सोच से प्रॉब्लम हो सकती है, पर आइडली यार वो घर में रहना, सर्वाइव करना इतने सारे प्रेशर्स के बाद थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है. सो आई थिंक वी शुड बी लिटिल इजी ऑन हिम. सो आई विल टेल यू समथिंग अबाउट दिस. तनुश्री के केस में क्या हुआ क्या नहीं हुआ मुझे नहीं मालूम, मैं वहाँ था नहीं, लेकिन हर एक इंसान का हक होता है कि वो जिस वर्किंग इन्वायरमेंट में हो वो वर्किंग इन्वायरमेंट सेफ हो और ऐसा हो जहाँ वो फुल खुशी बहुत प्यार से काम कर सके. अगर वो इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा है, चाहे वो इस इंडस्ट्री में हो, चाहे वो किसी गवर्नमेंट ऑफिस में हो, चाहे बैंक में हो, वो गलत है यार. और आई थिंक दैट्स रॉन्ग. सो दैट इज़ समथिंग दैट शुड बी डेल्ट विद. बट कमेंटिंग ऑन वन पर्टिकुलर केस इज़ नॉट अ गुड आइडिया, बिकॉज वी डू नॉट नो एग्जैक्टली वॉट वॉज हैपनिंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. बिकॉज शी इज़ कमेंटिंग ऑन टू थ्री केसेस. एक विवेक अग्निहोत्री का हुआ है, तो हमें पता नहीं है हम कितनी सारी चीज़ों में घुस के बोल सकते, लेकिन अगर गलत हुआ है तो वो गलत है यार, तो आप कुछ नहीं कर सकते उसमें. वो तुम ही थे, नाम बताओ उसका वापस. या नहीं यार, किसी को मुझे मेरा हमेशा ना ये रहता है कि आप किसी को अगर करेक्ट कर सकते हो बिना हंगामा किए बहुत अच्छी बात है, पर आई रियली फील दैट जस्ट फॉर मोर हिट्स व्हेन यू पुट अ टाइटल ऑन अ स्टोरी यू आर अफेक्टिंग द अदर पर्सन. इतने प्यार से हम लोग खेल कूद के बाइट्स करके निकल जाते हैं ना, नेक्स्ट टाइम खेलेंगे कूदें हॉकी के साथ तो बड़ा मजा आएगा, टूटे फूटे पड़े हो गए तो. बड़ा जगह सर आती है.